मेरा नाम पंकज गोयल है। मैं जयपुर से आया हूँ। मैं 46 ईयर का हूँ। मुझे पिछले 5-6 सालों से हैवी स्नोरिंग की प्रॉब्लम थी, जिसको बाद में डायग्नोस किया तो स्लीप एपनिया का पता लगा। और मुझे पता लगा कि इंडिया के अंदर सबसे बेस्ट डॉक्टर विकास अग्रवाल जी मुंबई में, मैं करीबन साल भर पहले इनसे एंडोस्कोपी करवा के गया था। तो एंडोस्कोपी में इन्होंने डायग्नोस किया कि मेरे पैलेट्स की और नेज़ल सेप्टम भी टेढ़ा है और कोई पॉलिप भी बना हुआ है। जब इन्होंने ऑपरेशन किया तो टॉन्सिल्स भी फूले हुए थे, उन्होंने टॉन्सिल भी बाहर निकाल दिया। अब मैं कम्प्लीटली एकदम ठीक हूँ। मुझे खर्राटे भी बिल्कुल नॉमिनल से आते हैं और नींद भी बहुत अच्छी आती है। दोनों नाक भी खुले रहते हैं एनी टाइम और परफेक्टली लाइफ के अंदर काफ़ी चेंजेस अब दिख रहे हैं। कितना महीना हो गया आपके ऑपरेशन? ऑपरेशन मेरे मतलब 22 दिसंबर को लगभग 3.5 महीना हो गया। और ऑपरेशन के जस्ट 20-25 दिन में मेरे को रिलैक्सेशन महसूस होना शुरू हो गया था। अब थोड़ा सा मेरे पार्ट पे गेम है कि मुझे वज़न कम करना है तो वज़न जैसे इस वजन के साथ भी आप एकदम खुश हैं? हाँ, वज़न के आपको साथ सोने में कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई खर्राटे प्रॉब्लम नहीं के बराबर आते हैं? नहीं।